हेलो एवरीवन, वेलकम टू उदय बैच क्लास फर्स्ट। सो आज आपकी फर्स्ट क्लास हो रही है। जैसा कि आपको पता है, 20 मई से हम इस क्लास को शुरू करने जा रहे थे। आज हमारा 20 मई शुरू हो रहा है, तो आज से ये क्लास शुरू होगी और एग्ज़ाम तक की क्लास चलेगी। इस क्लास के अंदर बेसिकली क्या है, गुजरात हाईकोर्ट का अभी आपका जो पेपर होने वाला है 100 और 120 WBM पे, उन दोनों की प्रिपरेशन हम इस बैच के अंदर करने वाले हैं। ये एक तरह से फ्री बैच है जो कि एग्ज़ाम तक चलने वाला है, तो हर बच्चा इस बैच को अटेंड कर सकता है। यूट्यूब के ऊपर सुबह 8 बजे ये क्लास जो है वो चल रही है। इसके ऊपर मैंने पूरा अलग से डिटेल में वीडियो बना रखा है, जिसने नहीं देख रखा है वो उस वीडियो को देख सकते हो। आज जैसे कि आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मैंने ये आपका जो टाइम टेबल है वो खोल रखा है। 20 मई की फर्स्ट क्लास है और ये हम आज शुरू करने जा रहे हैं। सो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग एक लीगल मैटर लिखने वाले हैं जिसके अंदर 520 वर्ड्स हैं। पर अभी जब स्टार्टिंग में हम 4 मिनट का मैटर लिखेंगे तो 400 या 410-15 वर्ड्स इसके अंदर कुछ रहेंगे। फिर उसके बाद हम 480 वर्ड लिखेंगे, मतलब 120 WBM की स्पीड से हम डिक्टेशन को लिखेंगे। सेम यही डिक्टेशन रहने वाला है, तो शुरुआत में 100 WBM पर लिखेंगे, फिर बाद में इसी क्लास में इसको 120 WBM पर लिखेंगे। फिर दोनों डिक्टेशन लिखने के बाद में मैं आपको इसके अंदर जितने भी रूल्स हैं वो समझाऊंगा। तो ये पूरा क्लास का फॉर्मेट रहने वाला है। अभी आप इस क्लास में बने रहोगे तो आपको आइडिया लगेगा। तो सबसे पहले आप अपनी शॉर्ट हैंड की नोटबुक निकाल लो और ये जो डिक्टेशन हम 100 WBM पे लिख रहे हैं उसको लिखिए। सो स्टार्ट करते हैं। गेट रेडी, 3, 2, 1 स्टार्ट। इन द प्रेजेंट बैच ऑफ पेटिशंस वी आर कॉल्ड अपॉन to deal with the pleas concerning the validity and interpretation of certain provisions of the Prevention of Money Laundering Act 2002 and the procedure followed by the Enforcement Directorate while inquiring into investigating offences under the PMLA being violative of the constitutional mandate. Stop. In some cases where relief of bail was prayed, the efficacy of the amended section 45 of the 2002 Act was put in issue and answered by the concerned High Court. Stop. Those decisions have been assailed before this court and the same forms part of this batch of cases. Stop. At the same time, separate writ petitions have been filed to challenge several other provisions of the 2002 Act, and all those cases have been tagged and heard together as overlapping issues have been raised by the parties. Para. We have various other civil and criminal writ petitions, appeals, special leave petitions, transferred petitions, and transferred cases before us raising similar questions of law pertaining to the constitutional validity and interpretation of certain provisions of other statutes, including the Customs Act 1962, the Central Goods and Services Tax Act 2017, and the Code of Criminal Procedure 1973, which are also under challenge. Stop. However, we are confining ourselves only to the challenge to the provisions of the PMLA. Stop. As aforementioned, besides the challenge to the constitutional validity and interpretation of provisions under the PMLA, there are special leave petitions filed against various orders of high courts, subordinate courts across the country, whereby prayers for the grant of bail stood rejected. Para. Additionally, there are special leave petitions concerned with issues other than constitutional validity and interpretation. Stop. The Union of India has also filed appeals
and special leave petitions, and there are a few transfer petitions filed under Article 139 of the Constitution of India. Stop. Instead of dealing with facts and issues in each case, we will confine ourselves to examining the challenge to the relevant provisions of the PMLA being a question of law raised by the parties. Stop. Mr. Kapil Sibbal, Learned Senior Counsel, appearing for the private parties in the concerned matters, submitted that the procedure followed by the ED is registering the enforcement case information report is opaque, arbitrary, and violative of the constitutional rights of an accused. Para. It was submitted that the procedure being followed under the PMLA is draconian as it violates the basic tenets of the criminal justice system and the rights enshrined in Part 3 of the Constitution of India, in particular Articles 14, 20 and 21 thereof. Stop. So, ये 100 WPM पर हमने डिक्टेशन लिखा है, फ्लक्चुएशंस के साथ में है, शुरुआत में स्पीड जो है वो स्लो रखी है 95-96 के अराउंड, बीच में 100 की स्पीड रही है, और इस तरह से ये पूरा एवरेज जो है वो 98-99, मतलब 100 WPM आप इसको मान के चल सकते हो। इसके अंदर कोई डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी नहीं है, थोड़े बहुत एक नाम आया है मिस्टर कपिल सिब्बल, बाकी ड्रैकोनियन, ओपेक, ये दो चार वर्ड्स ऐसे हैं जो शायद आपसे ना बने, पर दो चार वर्ड आप छोड़ भी दोगे तो आपकी मिस्टेक्स जो हैं वो इतनी ज़्यादा नहीं होगी, 400 वर्ड में दो तीन वर्ड छूटते हैं तो चलता है। सो अब 100 WPM पे हमने इसको लिख लिया है, अब हम इसको वापस से लिखेंगे 120 WPM पे। तो जो बच्चे जो 120 WPM पे लिख सकते हैं तो वो इसको लिखिए, वरना पहले 100 WPM पे अच्छे से प्रैक्टिस करिए, धीरे धीरे अपनी जो प्रैक्टिस है वो इम्प्रूव करिए, फिर 120 पे जब आप लिखने लग जाएं तो आप इसको भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं 120 WPM का डिक्टेशन। सो गेट रेडी, 3, 2, 1, स्टार्ट। इन द प्रेजेंट बैच ऑफ पिटिशंस वी आर कॉल्ड अपॉन टू डील विद द प्लीज कंसर्निंग द वैलिडिटी एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ सर्टेन प्रोविजंस ऑफ द प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002 एंड द प्रोसीजर फॉलोड बाय द Enforcement Directorate while inquiring into investigating offences under the PMLA being violative of the constitutional mandate. Stop. In some cases where relief of bail was prayed, the efficacy of the amended Section 45 of the 2002 Act was put in issue and answered by the concerned High Court. Stop. Those decisions have been assailed before this court and the same forms part of this batch of cases. Stop. At the same time, separate writ petitions have been filed to challenge several other provisions of the 2002 Act and all those cases have been tagged and heard together as overlapping issues have been raised by the parties. Para. We have various other civil and criminal writ petitions, appeals, special leave petitions, transferred petitions and transferred cases before us raising similar questions of law pertaining to the constitutional validity and interpretation of certain provisions of other statutes including the Customs Act 1962, the Central Goods and Services Tax Act 2017 and the Code of Criminal Procedure 1973, which are also under challenge. Stop. However, we are confining ourselves only to the challenge to the provisions of the PMLA. Stop. As aforementioned, besides the challenge to the constitutional validity and interpretation of provisions under the PMLA, there are special leave petitions filed against various orders of high courts, subordinate courts across the country, whereby prayers for the grant of
bail stood rejected. Para. Additionally, there are special leave petitions concerned with issues other than constitutional validity and interpretation. Stop. The Union of India has also filed appeals and special leave petitions, and there are a few transfer petitions filed under Article 139 of the Constitution of India. Stop. Instead of dealing with facts and issues in each case, we will confine ourselves to examining the challenge to the relevant provisions of the PMLA being a question of law raised by the parties. Stop. Mr. Kapil Sibal, learned senior counsel, appearing for the private parties in the concerned matters, submitted that the procedure followed by the ED in registering the enforcement case information report is opaque, arbitrary, and violative of the constitutional rights of an accused. Para. It was submitted that the procedure being followed under the PMLA is draconian, as it violates the basic tenets of the criminal justice system and the rights enshrined in Part 3 of the Constitution of India, in particular Articles 14, 20 and 21 thereof. Stop. It was argued that, as per the definition of Section 3 of the PMLA, the accused can either directly or indirectly commit money laundering if he is connected by way of any process or activity with the proceeds of crime and has projected or claimed such proceeds as untainted property. Stop. In light of this, it was suggested that the investigation may shed some light on such alleged proceeds of crime, for which facts must first be collected, and there should be a definitive determination whether such proceeds of crime have actually been generated from the scheduled offense. Stop. So, आपका 120 WPM पर ये डिक्टेशन हमने लिख लिया है. स्टार्टिंग में स्पीड तेज थी, मतलब 122-123 रही होगी, बीच में जो है वो 118-117 कुछ रही है, और लास्ट में वापस से 120 रही है, मतलब फ्लक्चुएशन के साथ में हमने इसको लिखा है. अब आप इसको जो है जिसके पास सॉफ्टवेयर है वो सॉफ्टवेयर पे ट्रांसक्राइब कर सकते हो, और जिसके पास सॉफ्टवेयर नहीं है वो नॉर्मली इसको ट्रांसक्राइब करिए और अपनी मिस्टेक्स को चेक कर सकते हैं. अब हम इसके रूल्स को समझ लेते हैं. सबसे पहले कैपिटलाइजेशन रूल्स. कैपिटलाइजेशन रूल्स का मतलब क्या है? इस मैटर में काफ़ी सारे वर्ड्स जो हैं वो कैपिटल हैं. जैसे PMLA हमने कैपिटल लिखा है, कोर्ट वर्ड हमने कैपिटल लिखा है, तो वो क्यों लिखा है उसके बारे में हम पहले जान लेते हैं. या फिर ये समझ लीजिए कि आपको ये वर्ड जो है वो हमेशा कैपिटल लिखने हैं, और ये आप इसको ध्यान में रखते हुए चलेंगे एग्ज़ाम के अंदर भी. आपको ये नहीं है कि आप कुछ जो वर्ड्स कैपिटल होने चाहिए आप उनको स्मॉल कर दोगे तो आपकी मिस्टेक काउंट नहीं होगी, उसके भी हाफ मार्क्स जो है वो एग्ज़ाम में कटते हैं. सो सबसे पहला वर्ड था प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002. कोई भी एक्ट का नाम आ जाता है वो हमेशा कैपिटल लिखा जाता है, कोई सा भी एक्ट हो. इसके अंदर काफ़ी सारे एक्ट थे, जैसे सेंट्रल गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स एक्ट, वो भी कैपिटल लिखा जाएगा. प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2002, ये भी कैपिटल लिखा जाएगा. इसमें 2002 मतलब ईयर जब भी जुड़ेगा तो ईयर से जस्ट पहले आपको कॉमा लगाना है, ये भी आपको ध्यान रखना है. दूसरा है एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट जब भी आएगा किसी भी मैटर में आपको उसको कैपिटल लिखना है, मतलब ई और डी जो है उसका कैपिटल आपको रखना है. फिर PMLA, ये एक तरह से शॉर्ट फॉर्म है हमारा प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट का, तो इसको भी आपको कैपिटल लिखना है. फिर सेक्शन 45. सेक्शन कभी भी आए लीगल मैटर में, कभी भी सेक्शन के साथ में कोई भी नंबर आ रहा है तो आपको उसको हमेशा कैपिटल लिखना है. सेक्शन 45, सेक्शन 100, कोई सा भी सेक्शन हो उसको आपको हमेशा कैपिटल लिखना पड़ता है. फिर है कोर्ट वर्ड. कोर्ट वर्ड होता है जो हमेशा ही कैपिटल होता है लीगल मैटर में. कोर्ट हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गया, राजस्थान हाई कोर्ट हो गया, कोई सा भी कोर्ट होता है वो हमेशा कैपिटल लिखे जाते हैं. तो यहाँ कोर्ट वर्ड हो गया. दूसरा सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट वर्ड है. हाई कोर्ट भी अभी मैंने आपको बता दिया कि कैपिटल होता है. इसके बाद है हमारा कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर. तो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर जब भी आएगा वो भी आपको हमेशा कैपिटल लिखना है. इसके अंदर भी ईयर जुड़ा हुआ है तो ईयर से पहले कॉमा लग गया है.
फिर आता है यूनियन ऑफ इंडिया, यूनियन ऑफ इंडिया भी आपको हमेशा कैपिटल लिखना है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। फिर है आर्टिकल 139, जैसे सेक्शन का मैंने रूल बताया कि सेक्शन के साथ कोई डिजिट आएगा तो हमेशा कैपिटल होएगा, सिमिलरली आर्टिकल के भी साथ में कोई डिजिट आ रहा है तो आपको उसको हमेशा कैपिटल लिखना है। फिर है मिस्टर कपिल सिब्बल, कोई नाम आ जाता है तो उसको हमेशा आपको कैपिटल लिखना होता है। नाम लिखने का तरीका MR. फिर जो भी नाम है वो। फिर है एनफोर्समेंट केस इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट, कोई पर्टिकुलर रिपोर्ट का नाम आ गया, कोई कमेटी का नाम आ गया, कोई ऑर्गेनाइजेशन का नाम आ गया, तो वो भी हमेशा कैपिटल लिखे जाते हैं। फिर है पार्ट 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, तो पार्ट 3 जो है ये बेसिकली एक पर्टिकुलर पार्ट के बारे में बात हो रही है, तो इसको आपको कैपिटल लिखना है। और 3 को आपको न्यूमेरिक फॉर्म में नहीं लिखना, रोमन नंबर में लिखना है, जो 3 बार आई लिख के करते हैं हम, वो पार्ट 3 को इस वे में आपको लिखना है। तो ये आपका जो कैपिटलाइजेशन रूल्स हैं वो सारे कंप्लीट हो गए। इस मैटर में इतने ही कैपिटल वर्ड्स हैं जो हमने सारे इसमें कवर कर लिए। अब आते हैं हम पंक्चुएशन रूल्स में। पंक्चुएशन रूल्स मतलब कि कहाँ पे जो कॉमा लगाया गया है वो क्यों लगाया गया है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे होते हैं। सबसे पहला जो सेंटेंस है वो है इन द प्रेजेंट बैच ऑफ पिटिशंस। ये जो सेंटेंसेज हैं वो इस मैटर में से ही है। अभी आप देख सकते हो स्टार्टिंग में जो लाइन शुरू हो रही है, मैटर शुरू हो रहा है, वहीं से ये लिया गया। ये तो पूरे मैटर में जितने भी कॉमाज हैं वो सारे इसी मैटर के ही हैं, तो वही हम समझने वाले हैं इसके अंदर। सबसे पहला जो है, इन द प्रेजेंट बैच ऑफ पिटिशंस वी आर कॉल्ड अपॉन टू डील विद द प्लीज। इसका क्या सेंस है, यहाँ पे कॉमा क्यों लगाया गया? कभी भी हम सेंटेंस की स्टार्टिंग करते हैं तो स्टार्टिंग में हम कोई फ्रेज यूज़ करते हैं हमारी बात को रखने के लिए। अब वो फ्रेज जब भी कंप्लीट होता है जिस भी पॉइंट पे, उसके जस्ट बाद कॉमा लगता है और फिर आगे की जो बात है वो शुरू होती है, ठीक है? तो बात जो है वो हमारी यहाँ पे वी आर कॉल्ड अपॉन टू डील विद द प्लीज यहाँ से शुरू हो रही है, पर हमने जो हमारा फ्रेज बोला है इन द प्रेजेंट बैच ऑफ पिटिशंस यहाँ तक ख़त्म हो रहा है, तो इसके जस्ट बाद हमने कॉमा लगा दिया है। ये एक तरह से इसको इंट्रोडक्टिव फ्रेज बोलते हैं, और उसके जस्ट बाद जब भी कॉमा लगता है उसके बाद में ही आपका मेन सेंटेंस शुरू हो रहा होता है। तो यहाँ पर हमने कॉमा लगाया है क्योंकि ये इंट्रोडक्टिव फ्रेज बन रहा है। उसके बाद है सर्टेन प्रोविजंस ऑफ द प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट कॉमा 2002 कॉमा। जब भी कोई भी एक्ट आएगा, अभी मैंने आपको बताया था एक्ट के साथ कोई भी ईयर जुड़ जाएगा तो उस ईयर से जस्ट पहले आपको कॉमा लगाना है। पर अगर सेंटेंस आगे भी चल रहा है तो उसके आगे भी आपको कॉमा लगाना है, मतलब ईयर जो है वो अगर बीच में आ रखा है तो उसको कॉमास के बीच में रखना है। तो 2002 के बाद सेंटेंस चल रहा है तो हमने यहाँ पे 2002 के आगे पीछे कॉमा लगा दिया। फिर यहाँ पर वाइल वर्ड के बाद पहले भी कॉमा है, प्रोसीजर फॉलोड बाय द एनफोर्समेंट डायरेक्टेड कॉमा वाइल इंक्वायरिंग इनटू इन्वेस्टिगेटिंग ऑफेंसेस। वाइल वर्ड जो एक ऐसा वर्ड है जो सेंटेंस के बीच में जब आता है तो उसके पहले मोस्टली कॉमा लगता ही है। ये कैसे पता चलेगा? अगर सेंटेंस आपको लग रहा है कि ये दो सेंटेंसेस को कनेक्ट कर रहा है, मतलब पहले कोई अलग सेंटेंस था उसके बाद में जो है वो सेंटेंस और भी आगे चल रहा है वाइल वर्ड के बाद, तो वाइल वर्ड से पहले आपको कॉमा लगाना है। वाइल वर्ड हो गया, विच वर्ड हो गया, एंड वर्ड हो गया, और या बट वर्ड हो गया, ये सारे ऐसे वर्ड्स हैं अगर ये सेंटेंस के बीच में आ रहे हैं और दो अलग सेंटेंसेस को कनेक्ट कर रहे हैं तो इनसे पहले आपको कॉमा लगाना है। अब यहाँ पर ये एक सेंटेंस यहाँ पे पहले चल रहा था, उसके बाद वाइल वर्ड आ गया, उसके बाद में भी आगे सेंटेंस चल रहा है, तो एक तरह से दो सेंटेंसेस को कनेक्शन दे रहा है ये वाइल वर्ड, तो वाइल वर्ड से पहले हमने कॉमा लगा दिया। ये जो रूल्स हैं वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पर भी शेयर करता हूँ, उसके क्वेश्चंस भी शेयर करता हूँ, तो इनकी और नॉलेज गेन करने के लिए आप वहाँ पर भी जुड़ सकते हो। अब हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, इन सम केसेस वेयर रिलीफ ऑफ बेल वॉज प्रेड द एफिशिएंसी ऑफ द अमेंडमेंट एक्ट सेक्शन 45 ऑफ द 2002 एक्ट। अब यहाँ पर भी क्या है, जो फर्स्ट सेंटेंस में हमने देखा था इन द प्रेजेंट बैच ऑफ पिटिशंस, फिर हमने आगे से शुरू किया था वी आर कॉल्ड अपॉन, तो ये इंट्रोडक्टिव फ्रेज बनाया था इसको। यहाँ पर भी ये इंट्रोडक्टिव फ्रेज है कि हम एक पर्टिकुलर केसेस के बारे में बात कर रहे हैं, है ना, उसके बाद में हमारा जो सेंटेंस है वो शुरू हो रहा है, तो यहाँ तक हमारा जो है वो इंट्रोडक्टिव फ्रेज बन रहा है, तो हमने यहाँ पे कॉमा का यूज़ किया है। उसके बाद में 2002 एक्ट कॉमा, यहाँ तक जो है ये पर्टिकुलर एक्ट की जब बात हो रही होती है तो उसके बाद में कॉमा लग जाता है और फिर बाद में जो पूरा सेंटेंस है वो कंप्लीट होता है, तो यहाँ पर एक्ट के बाद हमने कॉमा लगा दिया। अगर ये यहाँ पे 2002 पे ख़त्म हो जाता तो हम यहाँ पे ही कॉमा लगा देते,
पर ये एक्ट भी जुड़ गया, तो एक्ट के बाद में कॉमा लगा दिया और फिर आगे जो है वो हमारा सेंटेंस खत्म हुआ है। उसके बाद में है दोज डिसीजंस हैव बीन असेल्ड बिफोर दिस कोर्ट कॉमा एंड द सेम फॉर्म्स पार्ट ऑफ दिस बैच ऑफ केसेस। अब यहाँ पर भी एंड वर्ड आया, अभी मैंने आपको बताया था वाइल वर्ड हो गया, विच वर्ड हो गया, एंड वर्ड हो गया, तो ये एंड वर्ड भी जब भी सेंटेंस के बीच में आएगा और दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करेगा तो उसको आपको उससे पहले कॉमा लगाना है। अब एंड वर्ड और जगह भी आ सकता है, जैसे राम एंड श्याम आ गया तो यहाँ पर कॉमा नहीं लगेगा, पर अगर दो सेंटेंसेस को जोड़ रहा है तो फिर उससे पहले कॉमा आपको लगाना है। उसके बाद एट द सेम टाइम, एट द सेम टाइम जो है हमेशा सेंटेंस में स्टार्टिंग में आता है और जब भी आएगा तो आपको उसके बाद में कॉमा लगाना। ये एक आप ऐसा पॉइंट है जिसको रट्टा मार सकते हो कि एट द सेम टाइम के बाद में जस्ट बाद में आपको कॉमा लगाना है। फिर है वापिस से एंड वाला रूल, टू चैलेंज सेवरल अदर प्रोविजंस ऑफ द 2002 एक्ट एंड ऑल दोज केसेस हैव बीन टैग्ड। तो इसमें भी एंड वर्ड जुड़ गया है तो उसके पहले हमने कॉमा यूज़ किया है। दूसरा रूल इसमें ये भी है कि 2002 एक्ट आ गया तो यहाँ पर वैसे भी कॉमा आना था, पर आगे एंड वर्ड है तो इसका भी रूल इसमें लागू होता है। फिर आता है हमारा दूसरा सेंटेंस, वी हैव वेरियस अदर सिविल एंड क्रिमिनल रिट पिटीशंस कॉमा अपील्स कॉमा स्पेशली पिटीशंस। अब बहुत सारी चीज़ें जब आ जाती है सीरीज़ के अंदर तो सीरीज़ के अंदर हमेशा कॉमा लगता है, 2, 3, 4, 5 ऐसे जब भी आ जाते हैं हमेशा बीच में कॉमा लगता है, तो यहाँ पर वही चीज़ चल रही है, क्रिमिनल रिट पिटीशंस कॉमा अपील्स कॉमा स्पेशली पिटीशंस कॉमा ट्रांसफर पिटीशंस, तो ये कॉमा लग के इसमें ये वाला रूल फॉलो किया जा रहा है। फिर है नेक्स्ट सिमिलर रूल है जिसके अंदर हमने देखा जैसे बहुत सारे एक्ट आ गए, जैसे कस्टम्स एक्ट 1962 कॉमा द सेंट्रल गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स एक्ट 2017 एंड द कोड ऑफ क्रिमिनल, ये यहाँ पर सारे रूल्स आ गए। बेसिकली कॉमा वैसे भी लगेगा पर यहाँ पर जैसे ईयर आ रखा है तो ईयर जो है वो हमेशा सेंटेंस के कॉमास के बीच में रहता है, ये रूल मैंने स्टार्टिंग में समझाया था। फिर यहाँ पर विच वर्ड आ गया, अब विच वर्ड आ गया तो विच वर्ड से पहले कॉमा लगता है, ये रूल अभी हमने सीखा था, तो विच वर्ड से पहले कॉमा यहाँ पर इसलिए लगा है। और दूसरा रूल यहाँ पर ये भी फॉलो हो रहा है कि यहाँ ईयर लगा हुआ है तो ईयर के आगे पीछे कॉमा आता ही है, तो ये सारा रूल इसमें फॉलो हो रहे हैं। एक ही सेंटेंस में 2-3 रूल फॉलो हो जाते हैं, पर आपको बेसिकली ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको कौन सा सबसे पहले याद आ रहा है उसको आप फॉलो करिए और उसको आगे बढ़ाइए। फिर है हाउएवर वर्ड, हाउएवर वर्ड के जस्ट बाद कॉमा आता है सेंटेंस की अगर स्टार्टिंग में, सेंटेंस के अगर बीच में हाउएवर वर्ड आ रहा है तो आगे पीछे कॉमा लगेगा, और हाउएवर वर्ड से पहले एंड आ गया तो फिर हाउएवर के पहले कॉमा नहीं लगेगा, सिर्फ बाद में ही कॉमा लगेगा। फिर है एज अफोर मैंशनड, ये भी इंट्रोडक्टिव फ्रेज है, इसके भी बाद में हमेशा कॉमा लगता है, फिर हमारा मेन सेंटेंस शुरू होता है, इसलिए यहाँ पर हमने कॉमा लगाया है, हाउएवर की तरह ही एज अफोर मैंशनड है। फिर एडिशनली, एडिशनली भी सिमिलरली हाउएवर वर्ड जैसा ही है, एडिशनली के बाद में भी हमें कॉमा लगाना है। फिर हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है यूनियन ऑफ इंडिया हैज ऑल्सो फाइल्ड अपील्स एंड स्पेशली पिटीशंस कॉमा, फिर एंड वर्ड आ गया तो कॉमा एंड से पहले लग जाता है, एंड देयर आर फ्यू ट्रांसफर पिटीशंस, तो एंड वर्ड से पहले कॉमा लग गया। फिर है कोई नाम आ जाता है तो नाम के बारे में बात कर रहे हैं कि भाई मिस्टर कपिल सिब्बल जो है वो लर्नेड सीनियर काउंसिल है, तो हमने यहाँ पर कॉमा लगा दिया, ठीक है, हम पर्टिकुलर इनकी बात कर रहे हैं तो यहाँ पर कॉमा लगा के फिर आगे शुरू करेंगे, लर्नेड सीनियर काउंसिल अपीयरिंग फॉर द प्राइवेट पार्टीज इन द कंसर्न्ड मैटर्स। अब ये क्या सबमिट कर रहे हैं वो यहाँ से शुरू हो रहा है कि सबमिट एट द प्रोसीजर फॉलोड, तो यहाँ पर भी उससे पहले भी कॉमा हम लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर एक पॉज लिया जा रहा है नेचुरली कि यहाँ तक मेन चीज़ हमने बोल दी, अब ये जो सबमिट कर रहे हैं मतलब ये जो अपनी बात रख रहे हैं वो यहाँ से शुरू हो रही है, तो हमने इससे पहले कॉमा लगा दिया। उसके बाद है इट वॉज आर्ग्यूड डेट कॉमा एज पर द डेफिनेशन ऑफ सेक्शन 3, तो मेन जो सेंटेंस है वो एज पर द डेफिनेशन ऑफ सेक्शन 3 चल रहा है, मतलब इसमें क्या जा रहा है कि सेक्शन 3 की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो है वो आगे बात कर रहे हैं, पर हमने स्टार्टिंग में क्या बोल दिया कि इट वॉज आर्ग्यूड डेट, ये इंट्रोडक्टिव फ्रेज हमने जोड़ दिया तो इसके बाद में हमने कॉमा लगा दिया, उसके बाद मेन सेंटेंस हमने शुरू कर दिया। सिमिलरली नेक्स्ट में भी यही है, इन लाइट ऑफ दिस मतलब एक इंट्रोडक्टिव फ्रेज जोड़ दिया, फ्रेज का मतलब ये होता है कि कोई भी एक्सप्रेशन हम जोड़ रहे हैं हमारी बात रखने से पहले, तो ये एक्सप्रेशन जोड़ दिया। फिर इट वॉज सजेस्टेड एट द इन्वेस्टिगेशन, तो हमने जो हमारा एक्सप्रेशन रखा है उसके जस्ट बाद कॉमा लगा देंगे और फिर हमारा सेंटेंस हम शुरू करेंगे। सो बेसिकली ये आपके बेसिक से कॉमा रूल्स हैं जो इस पूरे मैटर के अंदर फॉलो किए गए हैं, ज़्यादा नहीं है, मोस्टली जो रूल्स हैं
वो रिपीट होते हैं, जैसे एंड वर्ड का रिपीट होता है, वाइल वर्ड का रिपीट होता है, विच वर्ड का रिपीट होता है, और इंट्रोडक्टिव फ्रेज रिपीट होता है। तो दो तीन ही जो है रूल्स जो है आपको फॉलो करने होते हैं, बाकी आप ये जो है ईयर का फॉलो कर सकते हो ईजीली, इसको भी समझ में आ सकता है आपको। बाकी अगर आपको बहुत डिफिकल्ट हो, मान लेते हैं ये जो सेंटेंस था, इन सम केसेस वेयर रिलीफ ऑफ बेल वॉज स्प्रेड कॉमा द एफिशिएंसी, यहाँ पर आप कॉमा नहीं लगाते तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर एक दो वर्ड्स ऐसे आ रहे हैं जो डिफ़िकल्ट हैं समझने में, तो उसके अंदर इतनी भी घबराने वाली बात नहीं है, आधा मार्क्स कटता है। पूरे मैटर में दो तीन रूल्स ऐसे होंगे जो आपको नहीं आएंगे, बाकी सिंपल सिंपल रूल्स हैं जो फॉलो किए जा रहे हैं पूरे मैटर के अंदर, और आप भी इजीली फॉलो कर सकते हो। अभी आज हमारी फर्स्ट क्लास हुई है, 5-6 क्लास आप अगर कंटिन्यूसली लोगे तो आपको ये कॉमा रूल्स जो है वो एकदम से अच्छे से याद हो जाएंगे। अब अभी जैसे मैंने ये रूल्स आपको समझाए, अब आप इस रूल को समझने के बाद में ये मैटर को रीड करो। अब मैटर को रीड करने के टाइम पर आप खुद देखोगे कि यहाँ पर जो कॉमा आया है वो इसलिए आया है कि भाई मैंने बताया था कि भाई यहाँ पर इंट्रोडक्टिव फ्रेज बन रहा है। तो आप पढ़ोगे तो आपको एक आइडिया लगेगा कि हाँ, ये इंट्रोडक्टिव फ्रेज इस तरह से बना रहा है। सो पंक्चुएशन रूल्स कंप्लीट हो गए। पंक्चुएशन रूल्स के बाद में यहाँ पे डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो है वो मेंशनड है, कोई भी वर्ड का मतलब आपको अगर समझ में ना आए तो वो आप यहाँ से पढ़ सकते हो। और ये दो रिलेटेड मैटर्स हैं जो हमने क्लास में लिखे थे, तो मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर हमने लिखा था, CGST एक्ट के ऊपर हमने लिखा था, वो यहाँ से डायरेक्टली आप क्लिक करके जो है वो वेबसाइट पर चले जाओगे और वहाँ से आप इसको लिख सकते हो। आउटलाइन जो है वो आपको अपलोडेड मिल जाएगी कुछ ही टाइम पे, फिर आप उसको वहाँ से भी देख सकते हो। सो ये बेसिकली आपकी क्लास है, फर्स्ट क्लास आपकी कंप्लीट हो गई है, तो यहाँ पर हम स्टेटस में टिक कर देंगे और ये क्लास अब आप एक्सेस कर सकते हो। यूट्यूब पर ये रहेगी क्लास। अब सेकेंड जो क्लास है वो 23 मई को है, तो 23 मई को इसी टाइम पर आपकी सेकेंड क्लास होगी। तब तक के लिए आप इस क्लास को अच्छे से अटेंड करिए, और जिन बच्चों को जो पेड बैच है उसको एनरोल करना है तो उसके लिए मैंने पूरा वीडियो जो है गुजरात हाईकोर्ट के लिए बना रखा है, उसमें जाकर आप समझ सकते हो कि कैसे आप इसमें एनरोल कर सकते हो। तो और कोई डाउट या क्वेरी है तो कमेंट करके पूछ सकते हो, और टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, वहाँ पर भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।